हम लोग पढ़ने वाले हैं बायोलॉजी में कोagulation ऑफ ब्लड क्लास 11th में। फेवरेट टॉपिक है नीट का। तो हम लोग पढ़ते हैं यहाँ पर कि कैसे जो है कि फिब्रिन्स फॉर्म होता है डेड फॉर्म एलिमेंट जब इंजरी हो जाती है, तो उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो वो जो प्रोसेस है, पहले टिश्यू इंजर्ड हुआ, फिर वो प्रोड्यूस करता है थ्रोम्बोप्लास्टिन। थ्रोम्बोप्लास्टिन अट्रैक्ट करता है प्लेटलेट्स को, और प्लेटलेट्स जो कि मोर थ्रोम्बोप्लास्टिन को अट्रैक्ट करेगा। फिर थ्रोम्बोप्लास्टिन से बनता है थ्रोम्बोकाइनेस, थ्रोम्बोकाइनेस से बनता है प्रोथ्रोम्बिन जो कि इनएक्टिव रहता है। अगर उसमें कैल्शियम जब जाएगा तो एक्टिव हो जाता है, तो थ्रोम्बिन बन जाता है। फिर थ्रोम्बिन से बनता है फिब्रिनोजन, फिब्रिनोजन इनएक्टिव है, जब कैल्शियम उसमें जाएगा तो फिब्रिन बन जाएगा। फिर फिब्रिन से फिब्रिन बनेगा, उसके बाद बन जाएगा एक फॉर्म होगा डेड फॉर्म एलिमेंट, तो वो ट्रैप्ड रहता है जो कि नेटवर्क ऑफ, उसे बोलते हैं नेटवर्क ऑफ थ्रेड क्लॉट। ये है पूरा प्रोसेस कोagulation ऑफ ब्लड का। थैंक यू।